क्या आप जानते हैं कि ये छोटा सा खूबसूरत फूल सिर्फ आपकी बगिया की शोभा ही नहीं बढ़ाता, बल्कि औषधीय गुणों से भी भरपूर है। सदाबहार, जिसे कैथेरिंथस रोजियस भी कहा जाता है, गुलाबी, सफेद और बैंगनी रंगों में पाया जाता है। इस पौधे में ऐसे तत्व होते हैं जो डायबिटीज, ब्लड प्रेशर और कैंसर जैसी बीमारियों में फायदेमंद माने जाते हैं। इसे लगाना बेहद आसान है। इसे धूप वाली जगह पर लगाएं और रोज हल्की सिंचाई करें। तो इस गर्मी अपने घर को दीजिए एक नेचुरल टच और लगाइए। आप चाहे तो अभी इस वीडियो के माध्यम से इसे ऑर्डर कर सकते हैं, जिसमें आपको अलग अलग रंग के फूल वाले पौधे देखने को मिल जाएंगे। ये पौधे आपको मात्र 100 रुपए से 150 रुपए के बीच देखने को मिल जाएंगे। तो आज ही ऑर्डर करें